जापान में जब कोई चीज टूटती है तो वो उसे फेंकते नहीं बल्कि सोने से जोड़ते हैं। इस आर्ट को किंत्सुगी कहा जाता है, जहां हर क्रैक और हर टूटी हुई लाइन को छिपाया नहीं जाता बल्कि सोने से हाईलाइट किया जाता है। वहां ये माना जाता है कि जो चीजें टूटकर वापस जुड़ती हैं वो पहले से भी ज्यादा मजबूत होती हैं। इससे हमें ये समझ आता है कि टूटना कमजोरी नहीं बल्कि और ताकतवर होने का एक मौका है। इसलिए अगली बार जब भी जिंदगी तुम्हें तोड़े, याद रखना तुम सोने से जुड़ने के लिए बने हो।